वाह देखो साथियों कितने सारे खिलौने हैं। देखो इसमें क्या क्या है। दोस्तों साथियों ऐसा ही वीडियो को देखने के लिए चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक और आगे देखें, बहुत ही मज़ा आने वाला है साथियों। चलो देखते हैं आगे क्या क्या होता है और क्या क्या खिलौना निकलता है। चलो दोस्तों
हेलो साथियों, मेरा सारा खिलौना हो चुका है अनबॉक्स। तो साथियों आज के लिए इतना ही। चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। चलो बाय बाय, टाटा।